अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं प्रेजेंट कर रहा हूं टेकीविट्स चैनल, जो हमारा अपना यूट्यूब चैनल है, और मैं उम्मीद करता हूं आप इसको लाइक भी करें, सब्सक्राइब करें और इस पर जो है कमेंट्स भी करें। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है अनबॉक्सिंग का, और आपकी खिदमत में मैं लेके आया हूँ आज एक ग्राफिक कार्ड जो मैंने आज ही परचेज़ किया है, GTX 1050, जो कि एक बजट ग्राफिक कार्ड है। इससे आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, मगर आप जो है AAA टाइटल्स भी खेल सकते हैं इस पर, और मीडियम सेटिंग्स पे ये आपको अच्छी परफॉर्मेंस देगा। नाजरीन, अब इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते हैं और इसकी फर्दर डिटेल्स आपको मैं बताता हूँ इस कार्ड की। तो ये जो है ब्रांड हमने चूज़ किया है, गीगाबाइट का मैंने चूज़ किया है ब्रांड, और इसका जो मॉडल है वो है GeForce GTX 1050, जो कि एक बजट कार्ड है। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि ये ग्राफिक कार्ड जो है बजट ग्राफिक कार्ड है, जो AAA गेमिंग तक आपको गेमिंग का लुक दे सकता है। मगर इसमें ये है कि आपको सेटिंग जो है वो मीडियम सेटिंग्स कॉम्प्रोमाइज़ थोड़ा सा करना पड़ेगा। और इसकी डिटेल अब आपको देता हूँ मैं। इसकी जो कोर क्लॉक है वो है 1375 इसकी कोर क्लॉक है, और जो इसमें रैम यूज़ की गई है वो 2 GB है इसकी टोटल मेमोरी, जो कि DDR5 है। और इसमें जो है 2 वेरिएशंस आते हैं, एक सिंगल फ़ैन के साथ और एक ड्यूल फ़ैन के साथ। तो मैंने चूज़ किया है अपने लिए ड्यूल फ़ैन के साथ, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस जो है वो बहुत अच्छी रहती है, ऑप्टिमाइज़ रहती है जब आप गेमिंग हाई लेवल पे कर रहे होते हैं या हाई सेटिंग्स पे कर रहे होते हैं। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि एक फ़ैन जो है वो हीटअप जल्दी हो जाता है। ये ड्यूल फ़ैन है तो इसका एग्जॉस्ट जो है वो सिंगल फ़ैन से बहुत बेहतर रहता है, तो हीटअप नहीं जल्दी होता। अब इसमें आपको जो है चीज़ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट वो भी आपको मैं बताता हूँ, वो OC एडिशन है। अब इसमें आपको 2 वेरिएंट मिलेंगे, OC एडिशन या DC एडिशन। अब जो ये OC एडिशन है, इसमें बेसिकली ये देखें आप क्लॉक भी बनी हुई है। अगर आप गौर से देखें तो ये क्लॉक बनी हुई है। इसका क्या मतलब है कि ये आप ओवर क्लॉक भी कर सकते हैं इस एडिशन में, और ये लाजिम है कि जो भी ओवर क्लॉक होगा जो भी ग्राफिक कार्ड, तो उसके लिए ड्यूल फ़ैन भी होने चाहिए कि ताकि वो हीट को ओवरकम कर सके। तो ये है कि इसकी जो कूडा कोर है वो है 640 इसकी कूडा कोर है, तो जो कि बहुत रीज़नेबल कूडा कोर है, अच्छे AAA टाइटल्स के लिए आपको अच्छा सपोर्ट देगी। और ये है कि चलें स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग। चलिए नाज़रीन, अब इसको अनबॉक्स करते हैं। अच्छा जी, इसमें एक तो ये है गीगाबाइट जो है ग्राफिक कार्ड क्विक गाइड है, और इसी में CD भी है, और इसके अलावा नाज़रीन और कुछ भी नहीं है इस बॉक्स में। तो इस बॉक्स को हम कर देते हैं साइड पे। अब आपको मैं ग्राफिक कार्ड दिखाता हूँ, जिसके लिए हमारी ये पूरी वीडियो है। और इसके अंदर आप देखें कि ये 2 फैन हैं इसके, तो ये जो है एग्जॉस्ट में बड़ा अच्छा काम करेंगे, क्योंकि ये देखें जिंक भी इसका जो है एंड तक है, पूरा है जिंक इसका। और ये जो है इस पर प्लास्टिक लगा हुआ है फॉर द सेफ्टी। ये अब इसकी पोर्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें जो है आपको मिल जाएगी DVI पोर्ट, HDMI पोर्ट और डिस्प्ले पोर्ट। तो अगर आप जैसे यूज़ कर रहे हैं, नॉर्मल स्क्रीन है आपके पास, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप फिर जो है DVI यूज़ करें। और अगर आपके पास हाई रेजोल्यूशन स्क्रीन्स हैं, जैसे फुल HD वगैरह स्क्रीन है आपके पास और अच्छी क्वालिटी की स्क्रीन है, तो फिर आप HDMI तक जा सकते हैं। और अगर आपके पास गेमिंग स्क्रीन आप यूज़ कर रहे हैं, कोई भी मॉनिटर, तो फिर जो है आप डिस्प्ले पोर्ट को यूज़ करें, क्योंकि ये 2K तक आपको सपोर्ट देगी। तो ये है कि कार्ड दिखने में तो बहुत खूबसूरत है और लुक्स भी इसकी बड़ी अच्छी बनाई है। और पर्सनली मुझे गीगाबाइट की हर प्रोडक्ट अच्छी लगती है, क्योंकि प्राइस और क्वालिटी को दोनों को लेके चलते हैं। और कुछ ब्रांड्स हैं नामी ग्रामी, मैं शामिल नहीं करूँगा उनके नाम, मगर ये है कि वो क्वालिटी को तो बहुत मेंटेन करते हैं, मगर प्राइस में आके वो ऐसी प्राइस दे देते हैं कि बहुत से सार्फिन के लिए, बहुत से यूज़र्स के लिए मुश्किल हो जाता है वो ख़रीदना उनकी प्राइस की वजह से। तो बाकी ये है कि ग्राफिक कार्ड आई एम क्वाइट सेटिस्फाइड। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।
आपने कमेंट ज़रूर करना है, और अगर पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको हम इसके गेम प्ले और इसकी बेंचमार्किंग के बारे में दिखाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।